भरपूर निघते राव. हा चांगलं स्पीड आहे. यार कहीं स्पीड है वो दिखा इधर वाला कितना स्पीड है देख कैसा निकलता है जनार्दन. ऐसा ही निकलना होगा ना. ठीक ऐसा ही निकलना होता है. और तुम्हारा कितना टाइम देगा ये होता है. बेल्ट देखो, बेल्ट चांगला है. अच्छा ये वाला फिर बेल्ट में क्या प्रॉब्लम. वो बेल्ट में क्या होता है, उल्ला एल जो है ना बराबर भरपूर जैसे सूखा रहता है ना, सूखा वैसा लगता है. इससे अभी ये पट्टी लगी है तो पट्टी वजह से निकलता है. लेकिन ज़्यादा स्पीड है रे यार. हाँ उलट कमी है. इतना पानी आ रहा है ये कितना